जय हिंद दोस्तों। एक 20 साल का जवान जब सेना में सरहद पर शहीद हो जाता है और 21 साल उसकी शादी को होते हैं, तो उसी पे लिखी थी कविता कि 20 साल का नौजवान 21 दिन उसकी शादी को हुए और 22वें दिन अपनी करनी की चोटी पर था। 20 साल का नौजवान 21 दिन उसकी शादी को हुए और 22वें दिन अपनी करनी की चोटी पर था। वहाँ से वो अपनी महबूबा के नाम एक पत्र लिखता है। ये बात और है दोस्तों कि वो पत्र उसके गांव में इतनी लेट पहुंचता है कि उससे पहले उस जवान का शव उस गांव में पहुंच जाता है। पर जब कोई उस पत्र को खोलता है तो उस पत्र में 2 लाइन उसकी महबूबा के नाम लिखी होती है कि यूं तो तुम्हारे इश्क पे ये जान भी कुर्बान है, कि यूं तो तुम्हारे इश्क पे ये जान भी कुर्बान है, पर मातृ वतन पे अपना इश्क भी कुर्बान है, मातृ वतन पे अपना इश्क भी कुर्बान है। 2 लाइन अपनी माँ को लिखता है। माँ बड़ा लाल दुलार करती है। सैनिक खड़ा हुआ है लहूलुहान कि माँ तुम्हारा लाडला अभी रण में घायल हुआ है, पर देख उसकी वीरता को शत्रु भी कायल हुआ है। मैं रक्त की होली रचाए प्रलय का दिख रहा हूँ, माँ उसी शोणित से पत्र अंतिम लिख रहा हूँ। माँ तुम्हारी ली शपथ न इंच भी पीछे हटाऊँ, माँ तुम्हारा लाडला आज इंचों में कटा हूँ, माँ तुम्हारा लाडला आज इंचों में कटा हूँ। तो कह रहे हैं शत्रु भी जिस तरह शेदा हुआ हूँ, लग रहा है सिंघनी की कोख से पैदा हुआ, लग रहा है सिंघनी की कोख से पैदा हुआ। जवान का शव जब गांव में आता है तो वहाँ देखा जाता है कि जवान का सिर्फ धड़ गांव में आता है, शीश वहीं रह जाता है। तो उसकी बहन उसकी भाभी को बोलती है कि भाभी, माँ का दुल्हार भूला, बाबुल का प्यार भूला, राखी का त्यौहार बार बार बिसराया है। और भाभी, मेरा भैया तो जन्म से भुलक्कड़ था, जाते वक्त माँ के आशीष लेना भूल गया था और आते वक्त रणथल में शीश भुलाया है। जय हिंद, जय भारत।